फ्रेंड्स, आई नो इट्स बिन वेरी लॉन्ग दैट आई हैव पोस्टेड अ वीडियो, बट मेनी ऑफ यू हैव बिन रिक्वेस्टिंग फॉर अ न्यू कॉन्टेंट इन माई कमेंट सेक्शन. सो बिफोर स्टार्टिंग अ न्यू टॉपिक, आई वुड लाइक टू कम्प्लीट प्रोटीन्स कम्प्लीटली. एंड प्लीज गाइज, इफ यू लाइक स्टडिंग फ्रॉम माई वीडियोज एंड यू वॉन्ट टू सी मोर सच लेक्चर्स, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल. एंड आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू वन मोर थिंग दैट please you can write in the comment section what you like about the video the most, and if you have any query also about the topic, you can post it in the comment section. So let's start with today's lecture. Today we'll be studying about Anfinsen's experiment about protein folding. So when we started about the primary sequence of polypeptide, we concluded that it gives us the information about the final three-dimensional structure of the protein. Ultimately, एक protein अपनी native state या configuration में, जिसको हम active state बोलते हैं, जिसमें वो काम कर पाता है, it can work in that stage, it is active in that state. It is determined by the primary sequence of the polypeptide. So इसी चीज़ को prove करने के लिए क्रिश्चियन एनफिंसेन ने अर्ली 1960s में एक्सपेरिमेंटली ये प्रूफ करने की कोशिश की. नाउ व्हाट वाज द एक्सपेरिमेंट और एजेंडा क्या था एक्सपेरिमेंट का? एजेंडा मैंने आपको बता दिया कि उन्हें यही प्रूफ करना था दैट द प्राइमरी सीक्वेंस ऑफ द पॉलीपेप्टाइड अल्टीमेटली डिटरमाइंस द कॉन्फर्मेशन ऑफ द प्रोटीन. सो व्हाट क्रिश्चियन एनफिंसेन डिड, ही टुक टू रिएजेंट्स for his experiment. Now what were those two reagents? It was 8 molar urea which acted as a denaturant. Ab ye denaturant kya karta hai? Isne is experiment mein jo non covalent bonds the between the polypeptide jo form hue the, which were the ionic and the hydrogen bonds, un bonds ko 8 molar urea, it broke those bonds. The second reagent was the beta mercaptoethanol. Now it acted as a reducing agent and it broke the covalent disulfide bonds. We know disulfide bonds are formed between cysteine units which are present in a polypeptide. So it broke those bonds. Now the protein which he used for the experiment, it was ribonuclease A. Now we know ribonuclease kya hota hai, which breaks RNA within cells. So he used ribonuclease A, which was isolated from the bovine pancreas. Now we'll look at the experiment, what exactly the experiment was. So in a beaker, he took the native ribonuclease A and then he added excess of 8 molar urea, which acted as a denaturant, and then he also added excess of beta mercaptoethanol, which we studied that it acted as a reducing agent. Now what he observed after that, the ribonuclease, it was denatured completely. It lost its secondary as well as tertiary structure. Wahi baat hai ki 8 molar urea ne yahan pe kya kaam kiya? It broke your ionic and hydrogen bonds, and your reducing agent beta mercaptoethanol, it broke your disulfide bonds. Now it was proven that using these two reagents, your ribonuclease is denatured. Now to prove his point, what he did, he took that denatured ribonuclease in which he had added 8 molar urea and excess of beta mercaptoethanol, and he simultaneously removed both these reagents from the experiment beaker. So what he observed, that there was oxidation of the sulfhydryl groups. Oxidation kaise hogi? Through your जो ऑक्सीजन एयर में प्रेजेंट है उससे जो आपके सल्फाइड्राइल ग्रुप्स थे, सिस्टीन के जो सल्फाइड्राइल ग्रुप्स थे, उन्होंने वापस अपने बॉन्ड्स फॉर्म करना शुरू कर दिए और हमें नेटिव एक्टिव थर्मोडायनेमिकली स्टेबल
आपका जो नेटिव स्ट्रक्चर था राइबोन्यूक्लिएज का वो आपको वापस मिल गया. नाउ हियर आई वुड लाइक टू ऐड कि जो आपका नेटिव स्ट्रक्चर है ये वो स्ट्रक्चर होता है जो मोस्ट स्टेबल थर्मोडायनामिकली स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का. और हमेशा प्रोटीन यही स्ट्रक्चर अचीव करने का उसका एजेंडा रहता है कि किस तरह से वो नेटिव स्ट्रक्चर अचीव कर सके, बिकॉज दैट इज़ द मोस्ट स्टेबल थर्मोडायनेमिकली स्ट्रक्चर. तो हमेशा उसकी उसकी कोशिश यही रहेगी कि वो ये नेटिव स्ट्रक्चर अचीव कर सके. सो जैसे ही हमने 8 मोलर यूरिया और बीटा मर्कैप्टो इथेनॉल एक साथ उस मिक्सचर से निकाल दिया तो हमने देखा जो हमारा डी नेचर्ड राइबोन्यूक्लिएज था उसने वापस अपनी नेटिव कॉन्फॉर्मेशन गेन कर ली. सो इधर से तो हमें ये पता चल गया कि इन दोनों ने अपना अपना काम किया था एक्सपेरिमेंट में और उसके जो बॉन्ड्स थे उनको डिस्टर्ब कर दिया था. नाउ एक और एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया. उन्होंने क्या लिया फिर से, उन्होंने इस बार यहाँ पे तो हमने दोनों यूरिया और बीटा मर्कैप्टो इथेनॉल को हमने रिमूव कर दिया था, बट यहाँ पे हमने स्टेप वाइज रिमूवल किया. सेकेंड टाइम उन्होंने बीटा मर्कैप्टो इथेनॉल को पहले रिमूव किया और थोड़ी देर बाद 8 मोलर यूरिया को रिमूव किया. अब सिंस यूरिया मिक्सचर में प्रेजेंट था तो जो आयनिक और हाइड्रोजन बॉन्ड्स थे, आपके वीक बॉन्ड्स थे, नॉन कोवेलेंट बॉन्ड्स थे, वो ऑब्वियसली फॉर्म नहीं हो पा रहे थे बिकॉज ऑफ दी 8 मोलर यूरिया. और आपका बीटा मर्कैप्टो इथेनॉल सिंस उन्होंने रिमूव कर दिया था मिक्सचर से तो आपके जो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स थे वो वापस फॉर्म होना शुरू हो गए. बट प्रॉब्लम क्या हुई कि द डाइसल्फाइड बॉन्ड्स दे वर नॉट फॉर्म्ड एट देयर यूजुअल पोजिशन जहाँ बनने चाहिए थे एक्टिव स्टेट के लिए, वहाँ वो फॉर्म नहीं हुए बिकॉज जो आपका डीनेचुरेंट अभी भी प्रेजेंट था मिक्सचर में उसने अभी भी जो आपकी वीक इंटरैक्शंस थी उनको ढंग से होने नहीं दिया था. सो इधर से उन्होंने कंक्लूड किया कि जो आपका वीक इंटरैक्शंस हैं, वीक इंटरैक्शंस आर आल्सो वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर फॉर्मेशन ऑफ द नेटिव स्टेट. सिर्फ आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड्स बनने से कुछ नहीं होगा, आपके वीक इंटरैक्शंस भी प्रोटीन के अंदर या पॉलीपेप्टाइड के अंदर करेक्ट होने चाहिए. सो उनको ये कंक्लूड हो गया. और जब उन्होंने वापस से उसमें से 8 मोलर यूरिया भी रिलीज कर दिया, निकाल दिया अपने एक्सपेरिमेंटल बीकर से, तो उनको अल्टीमेटली नेटिव राइबोन्यूक्लिएज मिल गया. सो दिस वॉज एनफिनसन्स एक्सपेरिमेंट. और फाइनली उन्होंने कंक्लूड किया कि जो प्राइमरी स्ट्रक्चर है पॉलीपेप्टाइड का वही डिसाइड करता है कि फाइनल 3D स्ट्रक्चर क्या होगा, फाइनल नेटिव कॉन्फॉर्मेशन प्रोटीन की क्या रहेगी. डैट डिपेंड्स अपॉन द प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ द पॉलीपेप्टाइड. सो दिस वॉज अबाउट एनफिनसन्स एक्सपेरिमेंट.